सुहानी रात थी, सुहानी रात थी और पुरसुकूं ज़माना था। असर में डूबा हुआ जज्बे आशिकाना था। उन्हें तो अर्श पे महबूब को बुलाना था। हवस थी दीद की, मेराज का बहाना था। सरला मकां से तलब हुई, सरला मकां से तलब हुई। सुए मुंतहा वो चले नबी, सरला मकां से तलब हुई। सुए मुंतहा वो चले नबी, सरला मकां से सरला मकां से तलब हुई। सुए मुंतहा वो चले नबी। ये कमाल हुस्न का मौजज़ा, ये फिराक हक भी न सह सका। सरला मकां से तलब हुई, सुए मुंतहा वो चले नबी। शब मेराज लिया अर्श परी पर बुलवाए, शब मेराज लिया अर्श परी पर बुलवाए। सदमाए हिज्र खुदा से भी गवारा न हुआ। सरला मकां से तलब हुई, सुए मुंतहा वो चले नबी। सरला मकां से तलब हुई, सुए मुंतहा वो चले नबी। सरला मकां से तलब हुई, सुए मुंतहा वो चले नबी। सरला मकां से तलब हुई, सुए मुंतहा वो चले नबी। सरला मकां से तलब हुई, सुए मुंतहा वो चले नबी। कोई हद है उनके उरूज की, कोई हद है उनके उरूज की। बलगल उला बिकमाल ही, कोई हद है उनके उरूज की। बलगल उला बिकमाल ही। सरला मकां से तलब हुई, कोई हद है उनके उरूज की। सरला मकां से तलब हुई, कोई हद है उनके उरूज की। खैरुल वरा सदरुत्तुका नजमुल हुदा नूरुल उला। खैरुल वरा सदरुत्तुका नजमुल हुदा नूरुल उला। शम्सुद्दुहा बदरुद्दुजा यानी मुहम्मद मुस्तफा। कोई हद है उनके उरूज की, कोई हद है उनके उरूज की। जो गया है फर्श से अर्श तक, वो बुराक ले गया बेधड़क। तब के ज़मीं वर के फलक, गए नीचे पांव से कुल सरक। लट जुल्फ की जो गई लटक, तो जहान सारा गया महक। हुई मस्त बुलबुले इस कदर, तो ये गुंज बोल चटक चटक। कोई हद है उनके उरूज की, कोई हद है उनके उरूज की। कोई हद है उनके उरूज की, कोई हद है उनके उरूज की। रुख मुस्तफा की ये रोशनी, ये तजल्लियों की हमाहमी। रुख मुस्तफा की ये रोशनी, ये तजल्लियों की हमाहमी। के हर एक चीज चमक उठी, के हर एक चीज चमक उठी। कशफत तुझा बेजमाल ही, के हर एक चीज चमक उठी। कशफत तुझा बेजमाल ही। कोई हद है उनके उरूज की, कोई हद है उनके उरूज की।
कशफत तुजा बेजमाल ही मौला अली मुश्किल कुशा कशफत तुजा बेजमाल ही हसनैन जाने फातिमा हसनत जमियो खिसाल ही हसनैन जाने फातिमा हसनत जमियो मिसाल ही यानी मोहम्मद मुस्तफा यानी मोहम्मद मुस्तफा सल्लु अलैहि व आलिही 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 सल्लु अलैहि व आलिही। खत्म रसूल काबा मकसूद तुई तरसूरते हरचे हस्त मौजूद तुई आयात कमाल नस्बतो आजाद के दर पर्दा न हो बूद तुई सुहानी रात थी सुहानी रात थी और पुरसकूं जमाना था असर में डूबा हुआ जज्ब आशिकाना था उन्हें तो अर्श पे महबूब को बुलाना था हवस थी दीद की मेराज का बहाना था सरला मकां से तलब हुई सरला मकां से तलब हुई सुए मुंतहा वो चले नबी सरला मकां से तलब हुई सुए मुंतहा वो चले नबी सरला मकां से सरला मकां से तलब हुई सुए मुंतहा वो चले नबी ये कमाल हुस्न का मौजज़ा ये फिराक हक भी न सह सका सरला मकां से तलब हुई सुए मुंतहा वो चले नबी शब महराज लिया अर्श परी पर बुलवाए शब मेराज लिया अर्श परी पर बुलवाए सदमाए हिजर खुदा से भी गवारा न हुआ
है उनके उरूज की, कोई हद है उनके उरूज की। जो गया है फर्श से अर्श तक, वो बुराक ले गया बेधड़क। तब के ज़मी वर के फलक, गए नीचे पाँव से कुल सरक। लट जुल्फ की जो गई लटक, तो जहान सारा गया महक। हुई मस्त बुलबुले इस कदर, तो ये गुंज बोल चटक चटक। कोई हद है उनके उरूज की, कोई हद है उनके उरूज की। कोई हद है उनके उरूज की, कोई हद है उनके उरूज की। रुख मुस्तफा की ये रोशनी, ये तजल्लियों की हमाहमी। रूहे मुस्तफा की ये रोशनी, ये तजल्लियों की हमाहमी। के हर एक चीज चमक उठी, के हर एक चीज चमक उठी। कशफत तुझा बेजमाल ही, के हर एक चीज चमक उठी। कशफत तुझा बेजमाल ही। कोई हद है उनके उरूज की, कोई हद है उनके उरूज की। बलगल उला बेकमाल ही। कोई हद है उनके उरूज की, बलगल उला बेकमाल ही। न फलक न चांद तारे, न सहर न रात होती। न फलक न चांद तारे, न सहर न रात होती। न तेरा जमाल होता, न ये कायनात होती। कोई हद है उनके उरूज की, कोई हद है उनके उरूज की। बलगल उला बेकमाल ही। कोई हद है उनके उरूज की, बलगल उला बेकमाल ही। है मज़हरे नूरे खुदा, बलगल उला बेकमाल ही। है मज़हरे नूरे खुदा, बलगल उला बेकमाल ही। मौला अली मुश्किल कुशा, कशफत तुझा बेजमाल ही। मौला अली मुश्किल कुशा, कशफत तुझा बेजमाल ही। हसनैन जाने फातिमा, हसनत जमियों खिसाल ही। हसनैन जाने फातिमा, हसनत जमियों मिसाल ही। यानी मोहम्मद मुस्तफा, यानी मोहम्मद मुस्तफा। सल्लु अलैहि व आलिहि, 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 सल्लु अलैहि व आलिहि। खत्म रसूल काबा मकसूद तुई दरसूरते हरचे हस्त मौजूद तुई हायात कमाल नस्बतो आजाद के दर परदा नबूद तुई
जमाना था। असर में डूबा हुआ जज्बे आशिकाना था। उन्हें तो अर्श पे महबूब को बुलाना था। हवस थी दीद की मेराज का बहाना था। सरला मकां से तलब हुई, सरला मकां से तलब हुई। सूए मुंतहा वो चले नबी, सरला मकां से तलब हुई। सूए मुंतहा वो चले नबी, सरला मकां से मकां से सरला मकां से तलब हुई। सूए मुंतहा वो चले नबी। ये कमाल हुस्न का मौजज़ा ये फिराक हक भी न सह सका। सरला मकां से तलब
हाल ही